अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोबाइल रिपेयरिंग सीखने के लिए हमारा चैनल सुभान अल्लाह मोबाइल ऐप सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए उस्ताद जाहिद हुसैन आरआई की लेटेस्ट वीडियो रिपेयरिंग देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम आपके लिए मॉडल लेके हैं वो है सैमसंग गैलेक्सी J110। तो इसकी जो चार्जिंग पोर्ट है, इस वीडियो में हम आपको वो दिखाने जा रहे हैं कि आपने चार्जिंग पोर्ट को ईज़िली किस तरह से आपने चेंज करना है और जिस तरह कंपनी इसकी फ़िटिंग करती है वो मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कर कर। तो फ्रेंड्स, हमने जो है इसे सबसे पहले जो है यहाँ पे माइक और इसको क्लोज़ कर लेना ताकि कहीं भी दूसरी जगह पे हीट ना जाए। और फिर हमने इसे बिल्कुल अच्छे से जो है हमने एक 10 सीसी की सिरिंज ली है, इसमें हमने पेस्ट को जो है भर लिया है। भरने के बाद अभी फ्रेंड्स हमने जो है इसे बिल्कुल अच्छे से जो है पेस्ट को यहाँ पे लगा लेना है और उसके बाद हीट गन को लेना है। अभी हीट गन को लेने के बाद अभी फ्रेंड्स हमने इसे जो है हीट अप करना है। हमने इसे उतार लिया आराम से। उतारने के बाद फ्रेंड्स हमने इसे जो है क्लोज़ कर लेना है। बिल्कुल अच्छे से जो है इसे वॉश कर लेना है। तो इसके बाद अभी जो है हमने जो बेस उतारी इसी तरह की बेस ले लेनी है। इसे हमने जो है पेस्ट लगानी है। पेस्ट लगाने के बाद अभी हमने इसे बिल्कुल अच्छे से जो है सोल्ड कर लेना है। तो हमने इसके जो पॉइंट हैं वो सारे वाले जो मुकम्मल तौर पे इसके पॉइंट हैं हमने जितने भी हमने उनको सोल्ड कर लिया अच्छे से। अभी हमने जो है इसके जो पॉइंट है उनको बिल्कुल क्लियर कर लिया। क्लियर करने के बाद अभी फ्रेंड्स हमने इसकी जो बेस है हमने उसे यहाँ पे लगा लिया। बिठाने के बाद फ्रेंड्स हमने इसके जो है पॉइंट सोल्ड कर लेने हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमने जो है फ्रेंड्स इसके हमने जो वो मुकम्मल पॉइंट वो सोल्ड कर लिए हैं। तो अभी हमने जो है
बिल्कुल इसके जो साइड वाले पॉइंट है हमने उनको बिल्कुल अच्छे से पेस्ट लगा ली। पेस्ट लगाने के बाद अभी हम इसे काविये से सोल्ड कर लेंगे। तो ये हमने जो है इसे बिल्कुल अच्छे से सोल्ड कर लिया। अभी हम इसे चेक कर लेते हैं। जल्दी जा। तो आप देख सकते हैं हमारा जो फ़ोन है बिल्कुल अच्छे से वर्क कर रहा है। तो जिन भाई को हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करना ना वीडियो को बोलें, और जब तक नई वीडियो नहीं आती तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। मैं जाहिद हुसैन आराई। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।